आज का टोटका जी इस मौसम में आम पाई जाने वाली बीमारी खांसी के बारे में है। खांसी जो हर छोटे बड़े और बूढ़े को इस मौसम में हो जाती है और बाज़ दफ़ा तो ये खतरनाक सूरत इख्तियार कर लेती है। आपने एक अनार लेना है, कोई सा भी, उसको आपने क्या करना है, उसके छिलके जो है ना वो आपने सीधे तवे पे जला लेने और बारीक पीस के पाउडर बना लेना है। फिर आपने 1 चम्मच शहद लेना है और 1 चुटकी इस पाउडर की उसमें मिक्स करके और इस्तेमाल करनी है। आपने अनार का पाउडर मिला शहद दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करना है और आधे घंटे तक पानी बिल्कुल नहीं पीना। शर्तिया आपको चंद रोज़ में मूजी से मूजी खांसी का आराम आ जाएगा।